guys, good morning to you all from Kaza. The date is 20 Feb 2024 एंड अब हम करेंगे थार का कोल्ड स्टार्ट। ऑलरेडी टाइम दोपहर के 1 बज चुके हैं, हालांकि धूप नहीं निकली और कल से लगातार स्नोफॉल हो रही थी। अब स्नोफॉल रुक चुकी है पिछले 2-3 घंटों से। टेम्परेचर ज़्यादा माइनस में नहीं है और यहाँ पे मैं पहला सेल्फ करने लगा हूँ कार का। पहले एक बार ऑन हो जाए। अभी इग्निशन ऑन करें एंड अब हम पहला सेल्फ लेने लगेंगे गाड़ी का। और पहले सेल्फ में स्टार्ट नॉर्मली हो गई गाड़ी। आरपीएम दिखाते इधर आके। मुझे लगता है 5 मिनट में स्टेबल भी हो जाएगी, काफ़ी इजीली स्टार्ट होगी क्योंकि इस बार ज़्यादा माइनस में टेम्परेचर नहीं है। -14 या -15 है अभी का टेम्परेचर। अगर -20 से ऊपर होता ना, -20 से भी नीचे होता, अगर -24 -25 फिर ये दिक्कत करती है, पर उसमें भी 10-15 मिनट में स्टार्ट हो जाती है। अल्ट्रा वाइड ही है। ये तो अभी घूम रहे हैं टायर। 4x2 में होगी। 2x2 में नहीं चल रही। अच्छा 4x4 था, फिर L डाला आपने? अब लो नहीं, पहले 2x2 में ही थी। अच्छा 4x2 अब हाई डाला है, लो डाला है। हाँ। अभी हम खड़े हैं चिचम ब्रिज के रास्ते पे, जो रह गया 1 किलोमीटर। और अगर मैं आपको जूम करके थोड़ा सा दिखाऊं तो आप देख रहे हो पूरा का पूरा काफिला खड़ा हुआ है गाड़ियों का, 4x4 गाड़ियों का। यहाँ पे एक बात तो क्लियर है कि स्ट्रिक्टली 4x4 गाड़ियाँ आती हैं। वो बात अलग है जो लोग लोड आल्टो की वीडियो डाल के वायरल कर देते हैं। बेसिकली वो यहाँ के लोकल लोगों की गाड़ियाँ और लोकल शहर में चलाने के लिए वो। यहाँ पे तो वो भी नहीं आती। मेरी हालत क्यों दिखा रहा है भाई, हालत देख के अपनी। तो इधर अगर मैं दिखाऊं तो स्नोफॉल शुरू हो गई है, दिख पा रही है? 2.5 इंटू करके में भी दिख जाए। और 1 किलोमीटर का रास्ता रह गया। गोट ग्रुप की ये गाड़ियाँ, माउंटेन गोट एक्सपीडिशन आई थिंक ये खड़ी हुई हैं और 100 गाड़ियाँ होंगी नियर अबाउट। ये माउंटेन गोट वालों का हम वेट कर रहे हैं, गोट एक्सपीडिशन वालों का कि खोल दें। पर एक यहाँ पे सोने पे सुहागा चीज़ हो गई है हमारे साथ। स्नोफॉल तो वैसे देख ली थी कल भी, पर आज एक और बढ़िया सी स्नोफॉल हमारे सामने शुरू हो गई है। और मुझे लगता है थोड़ी देर में गाड़ी भी भरनी शुरू हो जाएगी, मज़े आ जाएंगे काफ़ी ज़्यादा। और ये जो पीछे आप थार खड़ी हुई देख रहे हो हमारे पीछे, पुरानी वाली थार मेरठ की गाड़ी है, UP 15। ये लोग हमारे वाले ही होम स्टे में रुके हुए हैं और ये हमें वहाँ पे मिल गए थे। काफ़ी बढ़िया लोग हैं, 2 भाई हैं बहुत बढ़िया। और इनके साथ हम आए हैं आज। 2 गाड़ियों के साथ ना हौसला हो जाता है थोड़ा सा कि अगर कहीं भी फंसेंगे तो निकलने की वो रहती है उम्मीद वगैरह। हालांकि फंसेंगे तो नहीं, बढ़िया निकल रही हैं गाड़ियाँ, सुबह से बढ़िया चल रही है। चल चल चल, बहुत जगह चल, ले जा भाई। ठीक है, हाँ हाँ चल, आगे करो थोड़ी। चल चल पीछे ही चल। अरे चले जाएगी। ओ यार जगह है, बस अब ले जा पीछे। अल्ट्रा वाइड है। हाँ हाँ पीछे ले जा, वो भी मोड़ लेंगे ना। पीछे ले जा, पीछे को ले जाऊंगा एक से। चल ले जा। पीछे लेके जाऊंगा, ठीक है। ले जा। बस ले आओ ले आओ, आ जाओ और आ जाओ। ले आओ ले आओ ले आओ और ले आओ, बस आप आगे कर लो।
क्या अमेजिंग नज़ारा है यहाँ पे। किब्बर की तरफ जा रहे हैं, पहला मोड़ आया है, थोड़ा सा स्ट्रगल कर रही हैं गाड़ियाँ पर मज़े बहुत आ रहे हैं। फुल एडवेंचर, एड्रेनलिन फुल हुआ पड़े। वो जा रही है उधर माउंटेन गोट एक्सपीडिशन की गाड़ियाँ। क्या नज़ारा है, मतलब हर एक लड़के की जो ड्रीम का, लड़का क्या यार, हर एक इंसान की, लड़का हो लड़की हो, जिन्हें एडवेंचर पसंद है, स्नो पसंद है, 4x4 पसंद है, उनकी सबकी फेवरेट गाड़ियाँ यहाँ पे जा रही हैं। एक से एक बढ़िया गाड़ी, फॉर्च्यूनर हो, एंडेवर हो, स्कॉर्पियो एन हो, हाइलक्स हो, जिमनी हो, जिप्सी हो, कुछ भी यार, थार हो, कुछ भी, सब एक नंबर गाड़ियाँ। रेंगुलर भी हैं इस ग्रुप में, रेंज रोवर भी है, डिफेंडर वगैरह। और ये अब पहला ट्राई करते हुए, बना भाई वीडियो, रील। और ये भैया की गाड़ी निकल गई। अब मैं अपनी निकालूंगा थार विदाउट स्नो चेन, फुल 4x4 कैपेबिलिटी, न्यू थार एंड ओल्ड थार, दोनों की दोनों। किब्बर के रास्ते पे हैवी स्नोफॉल हो रहा है यहाँ पे। चलते हैं अब ऊपर की तरफ। पीछे ही करता हूँ, एक बारी पीछे करता हूँ। चले इनकी गाड़ी देखिए, साइड देखकर बीच में ले ले गाड़ी। ठीक है, रोक ले। पहले में डाल दे, पहले पे डाल दे। पहले पे डाल दी, हाँ। खींच दे, पहले ही रखना दूसरे है? में गिर दे, दूसरे चला कर दूसरे में कर दे, शिफ्टेड कर दिया, दूसरा शिफ्ट कर दिया। स्पीड बढ़ा, बना ली। स्पीड बढ़ा, चल चल चल। यहीं से हाँ, घुमा दे स्टीयरिंग। रोक ले, लगेगी। नहीं लगेगी। हाँ। निकल गई। चल अब तेरी बारी। अब हमारी बारी दोस्तों, एक बार में निकालने की। और पहला गियर डाल लिया मैनुअल में। देख लो कटदा पे इथों गड्डी, अजय उनकी नहीं निकली। देखो बाहर का सीन दिख रहा है। किब्बर निकल गई, एक बार से देख क्या। इसमें बढ़िया आ गई। हाँ ओके।
वो उत्थे खड़ी है 4 कारें, हाँ तो बाकी देख नहीं। आगे देख। वही सेम चीज़ करनी है आपको। आगे से लाऊं ना? हाँ मैं अपना चार्ज पे लगा लूँ। मेरा भी लगा दे। आगे किब्बर। वेलकम किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। और फाइनली दोस्तों इस साल हमारा ड्रीम पूरा हुआ किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी पहुंचने का। वन इंटू करी प्यार से। फंसी तो नहीं उनकी? ढलान है मेरे ख्याल से। कोई डर नहीं है, निकल गई। मेरे प्यारे दोस्तों, सपने सारे पूरे हो गए। डीसीवी सर की जो वो थी एक्सपीडिशन, हम देखते थे कि वो अकेले जाते थे विंटर स्पीति अकेले। आज हमने भी वही चीज़ें ट्राई कर ली पूरी की पूरी। रात के शाम के 6 बज गए हैं, 6:15 हो गए हैं। काजा की तरफ जा रहे हैं। काजा यहाँ से 25 किलोमीटर है। किब्बर आए थे, यहाँ खाना वाना खा लिया कैफ़े में। और स्नोफॉल हो रही है, प्रॉपर स्नो ड्राइव हो रही है यहाँ पे। बहुत बढ़िया। दोनों ही गाड़ियों ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया। मतलब पुरानी थार भी अपने आप में काफ़ी कैपेबल गाड़ी थी और न्यू थार भी उसी के नक्शे कदमों पे बनाई है महिंद्रा ने, बिल्कुल बढ़िया। नज़ारे देख लो, नज़ारे। और यहाँ पे मैं थैंक्स बोलूँगा नंगल वासी चैनल को भी, इंस्टाग्राम पे। क्या नाम है उनका? अंकित। अंकित नहीं है या भाई नीतीश। नीतीश भैया। थैंक्स है नीतीश भैया को भी। नंगलवासी नाम से उनका चैनल है इंस्टाग्राम पे। काफ़ी टाइम से वो भी स्नोफॉल के प्रिडिक्शन के बारे में बता रहे थे। और जो लोग दीवाने हैं ना इस चीज़ के, मैं खुद भी रात को डेली वेदर चेक करना कि कब स्नोफॉल होनी है। स्नोफॉल के हिसाब से हम निकल गए अपने घर से। तो भाई बर्फ है, पैरों में घुस जाएगी। ऐसे मोड़ कटते हैं पहाड़ों पे स्लो स्पीड पे, विदाउट ब्रेक का यूज। 4 व्हील ड्राइव लो लगाओ और पहले गियर पे गाड़ी डाल लो, अपने आप चलना। और अब जब सीधा रास्ता तो तीसरा गियर डाल लो 4 व्हील ड्राइव लो पे और अपने आप चलने दो गाड़ी को बिना पिकअप के।
पहले बंद कर। लगा दे। आप साथ भाई गाना कंटिन्यू वीडियो और मुझे शेयर करिए, मैं स्टोरी पे लगाऊंगा अपने भाई की। हाँ मैं स्टोरी डालेगा तो लो लेट जाओ। मैं नहीं शेयर कर पाऊंगा अब। अंधे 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 We will कुत्ते। never ever see this type of baseball ओए person. चुप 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 चुप। अंधे अंधे। हंसना नहीं है, ठीक है? अरे नहीं